लौकी की बनाइए बेहतरीन रेसिपी। यहाँ लौकी को छील करके हम कद्दूकस कर लेंगे, उसका सारा रस निचोड़ लेंगे। उसके बाद हम उसमें 1 कप बेसन मिलाएंगे, हल्दी, धनिया, काली मिर्च और जीरा पाउडर, थोड़ा सा अजवाइन और नमक स्वादानुसार डाल करके अच्छी तरह से फेंट करके हम गर्म तेल में फ्राई कर लेंगे। अब ग्रेवी बनाने के लिए 1 प्याज और 2 टमाटर को पीस करके रख लेंगे। इधर एक पैन गर्म करेंगे, उसमें जीरा, तेज़पत्ता और हींग डाल करके प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे। लहसुन अदरक भी डाल देंगे। पीसे हुए पेस्ट को मिला करके ड्राई मसाले डाल देंगे और सुगंधित होने तक पका लेंगे। 2 चम्मच मलाई भी डाल करके उसकी ग्रेवी तैयार कर लेंगे। लास्ट में सभी को डालकर खौला लेंगे और गर्म मसाले धनिया से गार्निश करें।